तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये एक अंडा लेता है और उसके ऊपर ये डाल देता है कोका कोला, उसको 24 घंटे के लिए रख देता है और फिर ये जब सुबह उठ के देखते हैं तो ये स्लाइम बन जाती है। इसी आपकी तरह इन भाई साहब को भी विश्वास नहीं हुआ तो सबसे पहले ये कुछ इस तरह का बीकर लेकर उसमें रख देते हैं अंडा और उसके ऊपर डालने लगते हैं कोका कोला। और कोका कोला ये पूरी फुल भर देते हैं उन भाई साहब की तरह। उनने तो फुल नहीं भरी थी पर ये पूरी फुल भर देते हैं और ये फिर वेट करते हैं सुबह होने की। सबसे पहले ये उसको अच्छी तरह ढक देते हैं एक ढक्कन से और फिर उस अंडे का क्या हुआ उसे आपको देखना पड़ेगा पार्ट 2 में। लेकिन उसको देखने वाले आप वीडियो को ज़रूर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।